ये सर हार्ड डिस्क, ये देखिए ये हार्ड डिस्क आ गई। ये देखिए, अब इसके ऊपर ये लिखा हुआ है 3000 GB। ये 3 TB लिखा हुआ है, ये वाला 3000 GB। ये देखें जी, 26/3/2023। ये देखिए ये हमारा DVR निकला है स्क्रीन से, इधर आ गया और इसको अब हम खोल लेते हैं। देखिए इसके पेज लगे हुए हैं, चेक करें। और चुकी और स्टिकर चुकी औरला स्टिकर। Mariano, कितनी है थोड़ी और छेक हाँ ठीक है। UTP UTP या पेड़ी तो सफ़ेद है, लेकिन सफ़ेद पहुँच जाएगी इतनी लंबी करके वेख कर लो।
इसमें हार्ड डिस्क लगा दी है, ये तीसरा नीचे से। इसके ऊपर हम यहाँ पर स्टिकर लगाने लगे, इसका स्टिकर साथ आया मैनुअल्स डाउनलोडिंग के लिए आ गया मैनुअल्स। कैबिनेट लगा देंगे इधर। ये हमारा पुराना DVR पड़ा हुआ, ये हमने कैबिनेट लगाई है, इसी से हमारी LCD लगी हुई है।